फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ जो खांसी आती है, बलगम से निकलता है, बहुत ज्यादा ही खांसी आती है, उसके लिए मैं बताने जा रही हूँ। बहुत बेस्ट चीज है, आप इसको इस्तेमाल जरूर कीजिएगा। ये मैं बताने जा रही हूँ, ये अमरूद है और ये शहद है। ये दोनों चीजों से मैं बता रही हूँ। ये अमरूद को सेकना है, इसको गैस पे सेकना है धीमे धीमे। फ्रेंड्स इसको आप बनाइएगा जरूर, ये बहुत बेस्ट चीज है। लोग कहते हैं अमरूद मत खाइए, मगर मैं जो बता रही हूँ वो हिसाब से खांसी के लिए मैं बता रही हूँ। बच्चों के हो, बड़ों के हो, बूढ़ों की हो। ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं, इसको धीमे धीमे ये चारों तरफ से आपको सेकना है। ये देखिए धीमे। और कहीं आप बहुत से लोगों के पास चूल्हा होता है, वो चूल्हा जलाते हैं, उसमें आप सेक लीजिए तो और बहुत अच्छी चीज है। पर आजकल लोगों के पास चूल्हा कहाँ रहता है। फ्रेंड्स इसको मैं अभी थोड़ा ठंडा करूंगी, ठंडा करके इसको महीन महीन पीस करके कट करना है। फ्रेंड्स ये देखिए, इसको आपको ऐसे कट करना है। आप देख सकती है ये अंदर तक के पक गया ये। इसको आपको महीन महीन, इसके छिलके के कुछ नहीं उतारना है, बस आपको महीन महीन करके बच्चों को खिलाना तो बिल्कुल ही महीन कर दीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने काट लिया। अब ये शहद है, हनी का है, इसको आपको ऐसे मिक्स कर देना है। ये देखिए, इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए, ये फ्रेंड्स मैंने खुद ट्राई किया है। जब मैं ट्राई करके जब आप लोगों को बता रही हूँ, मुझे इतनी खांसी आ रही थी कि हम बता नहीं सकते। जब मैंने इसको खाया है, जब देखा, एक दिन मुझे आराम मिली है, जब मैं आप लोगों को बता रही हूँ। अब इसको आप बच्चों को बड़ों को जो अपना निकल के खिला सकती है। बच्चे हैं तो और छोटे छोटे पीस कर लीजिए, बड़े हैं तो इतने बड़े पीस में आप इसको बनाइएगा जरूर, और बना के खिला के मुझे कमेंट्स में बताइएगा जरूर। लाइक करिए, कमेंट्स कीजिए, सब्सक्राइब करिए और बनाइएगा जरूर इसको।